بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى ومن يقترف حسنه نزد له فيها حسنا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ونبيه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه محفل دی قبولیت واسطے اپنے گناہوں دی بخشش واسطے مرحومین دی درجات دی بلندی واسطے بیماراں دی صحت یابی واسطے اپنے اپنے گھر دے اندر خیر برکت دے نزول واسطے ایک مرتبہ پھر بھی بابا زبولاں زہرا تے بابے تے اونچی سچی درود پاک پڑھو صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا السلام والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبی جی السلام والسلام علیک یا سیدی یا محبوب رب العالمین السلام والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام دوستو بزرگو عزیز ساتھیو تواڈی اور میری خوشبختی خوش نصیبی کہ پروردگار عالم نے سانو اس حسین بادشاہ دے ذکر واسطے منتخب کیتا ہے جس حسین دا ذاکر اللہ آپ ہے میرے شیخ مربی پیر طریقت رحمت شریعت فخر صدا آل نبی اولاد علی حضور قبلہ عالم پیر سید محمد علی پشا صاحب دامت برکات العالیہ میں انتہائی آپ دا مشکور و ممدون ہوں کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر بندہ ہے نجیز نو لب کشائی کرن دا موقع فراہم کیتا میں سامعین محترم اس قابل نہیں کہ جی میں قبلہ جنید صاحب نے میرا تعارف کرایا بس ساڈا یہی تعارف ہے کہ اسی زہرا دے درد فقیر ہاں بس ساڈے واسطے اس تو بڑا اعزاز کوئی نہیں ساڈے کول اس تو بڑا عہدہ کوئی نہیں کہ اسی پنج تن پاک دے درد نوکر بن جائیے پنج تن پاک دے درد غلام بن جائیے اور اللہ دی قسمے ساڈی تاں اے خواہش ہے ساڈی تاں اے تمنا ہے کہ جیوے جیوندیاں اس دنیا دے وچ اسی پنج تن پاک دے درد خادم ہاں اساں تاں رب دے حضور دعا منگنے ہاں مولا جنت دے سانو محل نہ دے جنت دے سانو نہر نہ دے جنت دے سانو محلہ سانو ہیرو ہورو فلمان جناب اللہ سانو اور کسے شے دی لوڑ نہیں سانو تے جنت دے اکو ہی چیز چاہی دی ہے جس گھر دے اندر جس محل دے اندر پنج تن پاک جلوا کر ہون اس در دی سانو خدمت عطا کر دی بس اور اے گل میری نہیں جے اللہ دی قسم جناب سیدنا جبرائیل علیہ السلام میرے کریم آقا علیہ السلام معراج علی رات جب سرکار عرشاں دے جان لگے کریم آقا علیہ السلام نے ایک قدم اٹھایا سرکار رکے سرکار نے فرمایا جبرائیل تیرا ایک احسان میرے تے باقی ہے سیدنا جبرائیل علیہ السلام عرض نے سونیا میں تیرے در دا نوکر میں تیرے در دا خادم سونیا میں تے تیرے تے احسان اے نہیں ہو سکدا سرکار نے فرمایا میرے تے نہیں میرے دادا ابراہیم تے تو احسان کیتا سی سونیا او کی فرمایا جب اس نو جناب ابراہیم پاک نو فرعون نے اپنے نمرود نے چوک کے جناب والا آگے سٹیا تے آپ اگلی طرف جا رہے سن تو اس ویلے پرواز کیتی تے میرے دادا جان میرے جد جناب سیدنا ابراہیم پاک کول تو آیا تو آ کے کیا اے ابراہیم میرے واسطے کوئی حکم ہوئے میں جناب تو اپنے پراں تے بٹھان واسطے تیار ہاں اس اگ کو بچان واسطے تیار ہاں حکم کرو میری اوتھے تک
ਮੇਰਾ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਗਿਆਤ ਨਾ ਕਿਸੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਐ ਜਿਬਰਾਹੀਮ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਤੇ ਅਹਿਸਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗੋ ਕੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗ ਵੱਲ ਭੇਜਦਾ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬਚਾਵੇ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪਰ ਤੂੰ ਗਿਆ ਤੇ ਹੈ ਸੀ ਨਾ ਪਰ ਉਹ ਅਹਿਸਾਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਆਵੇ ਐ ਤੇਰਾ ਆਸ਼ੇ पिछले बारी मैं आया मेरा गला खराब सी मैं याद है मेरी आवाज अल्लाह की कसमें नहीं सी निकलती मैं बड़ा जोर मारिया मैं बिल्कुल ही उस दिन बदल सा मैनू नहीं सी पता लग रहा अज तरंगड़ा होकर सुनी तेन पता लगना जलाली किताब होगा की मैं दो नंबर जलाली नहीं मैं एक नंबर जलाली हूं एक नंबर जलाली मैं अल्लाह की कसम असि जलालुद्दीन सुर पोश की औलाद हूं इस वास्ते लाल कपड़ा मैं गल च पाया इस वास्ते मैं नाल इमामा सिर पे बनया ताकि कोई ये ना के दो नंबर है ऐ नाल जनाब खून हुसैन की अलामत है सादात ने इस वास्ते साडी जद्दे अमजद ने अपने गल में सुर कपड़ा पाया ताकि एक लम्हे वास्ते भी सानू खून हुसैन भुले ना सुबह होवे तो सानू करबला याद होवे शाम होवे तो सानू करबला याद जबराइल हमेशा सिदरतुल मुंतहा रब का पैगाम सुनने के इंतजार कदों
कभी मूसा को जावांगा, कभी ईसा को जावांगा, इब्राहिम जनाबे जिब्राइल की सारी जिंदगी यही रूटीन रही, आना पैगाम देना वापस दौड़ जाना, आना पैगाम देना वापस दौड़ जाना, मक्के में भी यही रूटीन रही। जब तो मेरे नबी ने ऐलान नबूवत कीता 13 साल तक जिब्राइल की यही आदत, आउंदा सी पैगाम दे के दौड़ जांदा सी। जब तो सरकार गए मदीने ते मदीने जाके अली और ज़ारा ने की शादी ते बिचो जम्मे हसरा हुसैन, जब तो हसरा हुसैन आए फिर जिब्राइल ने बल्ला मैं सिदरा ते नहीं सी पैंदा, मैं मदीने रहंदा सा, मेनू रब बुलांदा सी, आ पैगाम लेके जा, जाके दे और सिदरा नहीं आंदा। अर्ज की थी मौला जब तो ते पंजा दा मकाम समझ आया उस दिन का जिब्राइल नु पता लग गया सिदरा ते पैर नाल तेरा कुर्ब नहीं मिलदा, ज़ारा दी गली विच रहण नाल तेरा कुर्ब मिलदा। एक खजी
शरीफ में 14 विषय करवाता है सामी ने मुकरम जरा गौर करना उन्हें कहा सरकार लड़न का मेनू बड़ा शौक है पर सरकार मेनू समझ नहीं लगती जिस वेले मैदान में जाने सामने काफिर होते मैं तलवार मारदा बड़ी जोर न जुल्लत नाल तलवार मारदा ते उन्हें आगू पाया उन्हें लोहे का खोल ते मेरी तलवार टेढ़ी हो जाती है लोहे का खोल नहीं टुटता ते मैं फिर उसे गिटिया में मारदा उन्हें जख्मी करदा फिर उसकी गर्दन उतारदा ते यारी सरकार समझ नहीं लगती तुसी जिस वेले मारदे हो तलवार वह तलवार लोहे नूं भी पार सलामत रखे बस दे रहो जिन्होंने मेरी गल समझ आई जाए सरकार जब तुम तलवार मारते हो तो वह लोहे का होल भी पाड़ी जाती उस बंदे का ढिड भी पाड़ी जाती तलवार बाहरों निकल के परले बंदे में भी लग जाती सरकार एक तलवार उत्ते मैं चार चार बंदे टंगिया देखे तो सरकार इंज टांगे के जो इंज सुटते हो अद्धा हिस्सा उधर जा गिरता है अद्धा हिस्सा उधर जा गिरता है सरकार ने मैं ना समझ नहीं आता नबी एक खुदा एक कुरान एक शहर एक खुराक एक पानी एक सब कुछ एक सरकार इतने फर्क आता है कि मैं मारा तो मैं नहीं तो बाकी सारे मारन तो मसा जख्मी होता है तो तुसा मारो तलवार तो बंदा टोटे टोटे हो जाता है सरकार ये तलवार खास बनाई है या कोई खास नुस्खा खाते हो या कोई खास वजीफा कर रहे हो करते की हो मुस्तफा दी लुआब दे होवे ओ करबला
Viva!
नबी वास्ते अखा खोलिया, अब्बास आया हुसैन वास्ते अब्बास अखा खोलिया। आप बैठे सामने एक बंदा आ गया, दाढ़ी मोड़ सी, सिगरेट उन्हें लाई हुई सी,
ते जनाब ख्वाजा कमरुद्दीन सरकार उठे उदे बस इस्तकबाल की दा कुर्सी ने बिठाया ते जनाब भला चाह मंगवाई पानी मंगवाया उदी बड़ी खिदमत की दी जान लगया पैसे दिते मुरीदा नु ए गल चंगी ने लगी उने आखिया सरकार ए तुसी चंगा नहीं कीता आपने फरमाया यारा तुहानू पता है कौन सी हुजूर जो भी सी शरीयत दा काबिल सी शरीयत दा बागी सी फरमाया ख्वाजा कमरुद्दीन ओ सैयद सी लिख जमीन
اضرب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون وقال قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا أمن خلق السماوات والأرض أدل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاء إليه يرد علم الساعة حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قد سمع الله قول الذي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس جناب سيد آزار آبا مولا لي ایک رکاب پیر رکھن دوسرے رکاب پیر بعد جاوے ختم قرآن پہلے ہوئے اور سن لو مولا لی دی جناب اہلیہ محترمہ حسنین کریم این دی امہ جس پہلے جناب جاؤں میں سٹ کے بسم اللہ پڑھ کے بطول چکی چلاوے چکی دا پیرا بعد جاوے ختم قرآن پہلے ہو جاوے جناب چکی چلاوے تے قرآن پڑھے اپنے بچیاں نوں دودھ پیواوے تے قرآن پڑھے جیڑی ماں اپنے بچیاں دا جھولا جھلاوے تے قرآن پڑھے اپنے بچیاں نوں لوری سناوے تے قرآن پڑھے او جدوں باپ بھی قرآن پڑھن والا ہوے ماں بھی قرآن پڑھن والی ہوے تے نانے تے قرآن نازل ہون والا ہوے او بچہ کربلا وچ سر کٹا کے قرآن نہ سناوے تے ہور کی کرے Oh!
रब को राजी करने वास्ते जनाब लिदा रहे हां उस वेले छुरी चलाण लग्या। अगर कोई बंदा आके मैं नहीं देख सकदा ए मैं बड़िया चावा नाल पालेस मैं इदे ते छुरी चलदा नहीं देख सकदा मेरा रब फरमांदा है मेनू इस गोश्त दी कोई लोड़ नहीं मेनू इस खून दी कोई लोड़ नहीं। तू देण लग्या रो पिया जेड़ा बंदा रब नू देंदिया रो पवे रब ओदी कुर्बानी कबूल नहीं करदा। जदों आम जानवर लैणा होवे ते कोई बंदा रो पवे अल्लाह कबूल नहीं करदा। हुसैन किवें रब नू देंदिया रो सकदा सी हुसैन ने इक्को गल कीती मौला ए ते अकबर है हजार अकबर होया मैं हस के कुर्बान कर छोड़ा। पहाड़ा
गुनाह खत्म कर देंगी है और सारे गुनाह मिट जाने। तवज्जो करना, जुमला जाया नहीं करना, पूरी तकरीर एक पास है, एक गल एक पास है। सामी ने मोहतरम सैयद बादशाह सैयद महमूद अलूसी हनफी अलबगदादी आप फरमांदे ने, अगर कोई आखे नमाज ते नमाज का हिसाब होना है, अगर कोई आखे रोजा ते रोजे का भी हिसाब होना है, अगर कोई आखे हज हज का भी हिसाब होना है, आखे कोई जकात जकात का भी हिसाब होना है, कोई आखे जिहाद ते जिहाद का भी हिसाब होना है। लोगो सब दुआ करो, शुमार दुआ करो, फिर के देख लो कोई कोई नेकी है जेते विच रब बरकत पा के हुसैन बुढ़ा हो गया,
अकबर दिलावर चाहिए लोग आते हैं हुसैन बुढ़ा हो गया, मैं क्या हो गए मुस्तफा का शेर तो बुढ़ा हो गए, छोटी जख्म तलवारों ने
खून नसदा पे है, खून निचुड़दा पे है। क्योंकि कहने ने खून बहने से तो बंदा पलीत हो जाता है। मैं क्या पलीत हो गए ने जेड़े पलीत होन जेड़े होन असल तो पाप जेड़े पाप होन वो पलीत नहीं होते। इमाम हलीम कहा इमाम हुसैन ने अपने रब वल काबे वल मुंह करके इस वेले मेरे इमाम ने दो रकात की थी। साबी ने मोहतरम पता नहीं मैं हक अदा करदा पे हां कि नहीं करदा पिया, पता नहीं मेरे गुरु सही तरीके नाल पढ़ींदा पिया कि नहीं पिया पढ़ींदा, पता नहीं ओ तखाम सहरा नु पता होएगा जे दे लाल नु तीह लगे उस गम दा एहसास ते अली नु पता होएगा, जिस दे लाल नु तलवारां लगियां उस गम दा एहसास ते मेरे मुस्तफा नु होएगा, जिस मुस्तफा फरमाया हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन। मेरे आका इमाम अली मकाम इमाम हुसैन सब सजदे च रखिया। इमाम ने पढ़िया सुभान रब्बी अल आला सुभान रब्बी अल आला। जब तीसरी तस्बी पढ़ी ना बेनियाज रब ने हुसैन नाल कलाम कीता, फरमाया हुसैन आपकी दी जी मौला, फरमाया सुबह तो लेके शाम तक इस वेले तक जो मेरे दीन नु चाहिदा सी हुसैन तू कर दिता, मेरे हुक्म दे अमल कर दिता, अमल कर दिखाया, यारी दा हक अदा कीता। हुसैन मैं रब तेरे ते राजी हां, दस और तू कुछ मंगे मैं रब तेनु देना चाहना। हुसैन बादशाह हाथ जोड़ के अपनी मौला मैं तेरे को की मंगा, काबा मंगा वो जेड़ा मेरे बाबे नु दित्ता ही, और जनाब अर्श मंगा जेड़ा मेरे नाने नु दित्ता ही, जन्नत मंगा जेड़ी मेरी मां ज़हरा नु दित्ती ही। मौला हुसैन ने कुछ मंगण वास्ते सौदेबाजी वास्ते सारा कम ले कीता, तेनु रजा राजी करने वास्ते मेरी याद रख फरमाया हुसैन मैं राजी हां, हुसैन मैं राजी हां। मेरे नबी फरमाया हुसैन मेरा रब आदा पे मांगना तू नहीं मांगना। हुसैन ने नहीं आख्या मेरा अकबर जिंदा कर दे, मेरा असगर जिंदा कर दे, ओनो मोहम्मद जिंदा कर दे। हुसैन ए दा ताखदा या पे मर गए हुंदे जेड़े होण जिंदा जिंदियां नु जिंदा नहीं कीता जांदा। हुसैन आख्या मौला कुछ देना ही, फरमाया हां देना, फरमाया जिन्ना दे खातिर मेरा नाना रोंदा रहे ओ गुनाहगार मैं हुसैन दे खाते विच पा दे। रब फरमाया वादा हो गया हुसैन जो तेरा हो गया वो मेरा हो गया। जो है तो नाराज बैठो एक गल करनी फिर इजाजत दे इंज नहीं एक गल करनी जी जरूरी है। यह तो मुर्शिद होरां दे कहण ते मैं जी तकरीर की ना अपनी जात अपनी दिल के वास्ते एक गल मैं करनी। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन आखिया यही मंगया जी होर नहीं पूछेगा कहनी चाहिए। मैं मेरा तेरे नाने की उम्मत वास्ते कानून है जो कोई बंदा मेरी राह में शहीद होता है उसके सारे गुनाह माफ होंगे ते तू का गुनाह तू भी पाक है। मुल्ला अगर तू एतराज नहीं करता तेरी
लिखा दिता गया उठे नजर आवे अरशे वो अल्लाह बढ़ता है नजर आवे घर बनाए वो अल्लाह दीदार हो गया शिमर कमीना करीब आए जिस वे करीब आया उस इमाम पाक को धक्का दिया आप सीधे ले सीने से जिस वे चढ़ के बैठा ना तो खंजर इस रखा इतने रखा मेरे मुर्शिद ने जिस खंजर रखा मेरे मुर्शिद ने मैं गला ना कटी एक मिठा देख डर गए तो मैं डरिया नहीं मेरा वेख चेहरा तेन डरिया लगता है अगर फिर करूँ की मैं एक बटन तो खोल क्यों बटन खोला मैं खोल तो सही वह दस दस मैं खोल फिर तेन दसना जिस वे शिमर बटन खोले तो मेरा मुर्शिद मुस्कुराया जिस वे काम तमाम हो गया हम साथ क्या ने बाज गए खुशियां बाज गई हर पास जश्न पे हो गए जिस वे जश्न होने लगे उन्हें अगर सिमर सुना हो सके हुसैन का काम तमाम हो बस एक फौजी ने जा हुसैन का सर काट के लिया तो वो फौजी जिस वे इमाम हुसैन के करीब आया आप देख खबर उस जिस वे मेरे मुर्शिद से मेरा सब जवाब दे जाता मैं की में आका उस कबीले ने कुत्ते ने मेरे आका हुसैन के जुल्फों में जा उस कुत्ते ने मेरे हुसैन के जुल्फों में जा क्यों ही हाथ पैर में मेरे आका हुसैन ने जखा खोली जखा खोली तो दौड़ के गया सिमर तू आने हुसैन मर गया हुसैन तो जिंदा है और दूसरे को आका तू जा दूसरा आया सिर कटन वास्ते उस वे जिस वे मेरे आका हुसैन ने जुल्फों में हाथ पाया हुसैन अखा खोल गया उस आके वाकई जिंदा है वो भी आ गया जो तीन तीनों दो आ गए तो तीसरा सी खोली बिन जजीर खोली ने मुझसे मेरा कहा तू जा ये बड़ा कमीना सी ये बड़ा शक्ति और कलम सी ये बड़ा दुनिया का कुत्ता नहीं सी इस नु पता सी इमाम हुसैन अखा खोलियां कौन ने आख्या ये ते हैं कमले छले के ये समझन तीरा नाल तलवारना तू मर जाएगा हुसैन पूरी दुनिया तेनु मारे ते जेड़े मौत नु होण पहले गल कर गया थोड़ी समझ जेड़े हुण मौत तू मौत बाद चाहिए पांच दिन पहले सन जिंदगी बाद चाहिए पांच दिन उन हस्तियां का नाम है जेड़े मौत तू भी जनाब मौत और हया दो दो मुबर्रा ने उन्होंने पांच दिन आख्या जाता है खौली ने मेरा आका हुसैन का सर एक तस्जुदा किया जुदा करके हुण सारा काफिला बस आखिरी गल मैं करता ये जनाब चल गया रात हो गई सारे चले गए इबने ज़ियाद ने जिस वे दरबार गया ना इबने ज़ियाद वेख्या उस आख्या सारे हुसैन मैंने दिखा इस वेख्या मैं कहा वाकई तू इनाम का हकदार है सर मैंने पकड़ा ये सर तुसी नहीं भी सुनोगे तो यह गल मैं करनी यह गल तो मैं लाजमी करनी ना तकरीर मैं अपनी पूरी कर रही लेकिन यह गल मैं जरूर करनी उस आख्या मैं पकड़ा पर मैं नहीं तेनों तो देना ही नहीं कि क्यों हूँ खौली की गल सुनी खौली आख्या लाना का तौक मैं अपनी गल पाया अपनी कबर नूं अग मैं लाई जहरा नूं मैं रुआया नबी नूं मैं रुआया और अहले बैत दे घर कयामत मैं ठाई सर तेनों दे दिया ताकि तू यजीद नूं देवी इनाम लै लवी ये नहीं हो सकता ये तेनों मैं नहीं देना इनाम अपने को रखना यजीद नूं आप देंगा उहदे कोल आप इनाम लवांगा तेनों नहीं देना खौली इमाम आले मकाम इमाम हुसैन का सर एक दस चाह के
अपने घर लै गया। जिसने अपने घर के करीब गया तो तेन याद आया उस आख्या खोलिए की करना है, तो तू तो हुसैन का सर लैके अपने घर पर जाना है, तो मेरे घर खोली पा मेरे घर जी बीबी बैठी है बीवी ओदी वो तो है हुसैन की मुरीद। शाबा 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 जीओ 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 वो है हुसैन की मुरीद। तो बनना की उस हला सुनती हुई रात में सुना देगा सुबह सुबह उठ के इन चुक के निकल जावा। जनाब दरवाजा खटकाया बीबी ने दरवाजा खोलिया इमाम हुसैन का सर एकदम छुपया हुआ लुके हुए उस जनाब जाते तनूरे रखा उत्ते जनाब ने मटका दिता तो जनाब मंजी में जाके सौ गया। इस वे सुता तो बीवी क्या उस आ गया वापस उन्हें क्या जंग जेता है हार है उस जेता है उस लगता तो नहीं औरत कह लगी लगता तो नहीं तू तो जिते उस पता नहीं तेन बला की है उस सुबह देखी मैं इनाम मिलने इकराम मिलने सोना चांदी ना मैं तेरी गोद सोने चांदी ना भर देंगा। बीबी आ गया तेरा दिमाग खराब तो नहीं मैं कभी तेरे को सोना मंगया है। फौली कह लगे इसे गल का तो मेरे अरमान है हर बंदे की बीवी उन्होंने कहती है सोना लाया चांदी लाया हीरे लाया जवाहरात लाया दौलत लाया तू कभी नहीं अगली बजा फरमाया उन्होंने परवरिश करने वाली उन्होंने मावा ने मेरी परवरिश करने वाली हुसैन की माँ है। जब मुर्शिद आजादी सोने नाल प्यार नहीं कर सकती मुरीद नहीं किवें कर सकती जो हुसैन का ना आया बतूल का ना आया और जनाब मैं चल सौ जा सुबह बैठ तो अच्छा जिस वे टाइम होया सुना तो अच्छा जिस वे टाइम होया बीबी उठी तजन हो गए जहरा की कनीज तजद न पड़े आओ मेरिया मावा बहन बेटिया जो मेरे फकीर की तकलीर सुन रहे हो कि जनाब जब औरत ड्रामे देख के फिल्म देख के टिकटॉक देख के बच्चे पैदा करेगी वो बच्चा कंजर बनेगा जेड़ी औरत कुरान पढ़ के अपना बच्चा पैदा करेगी वो दाता लिया जवेरी का गुलाम बनेगा। खाजा भाई सुन बस नारे बहुत मैं तुम्हें लगा और नावे मुड़ कभी मैं पीरों की बुला लैन तुम आगे लाल पटके आ लैन तौबा तौबा असी उसकी तकरीर नहीं सुन सकते बस थोड़ा जहा सुन लो वो औरत जिस वे तहजद वास्ते गई ना तो तनूर में नजर उस नूर कर रोशनी कर औरत दौड़ के गई उस बीबी ने मटका हटाया बिच कपड़ा नजर आया उस कपड़े को बाहर कढ़िया इस वे बाहर कढ़िया तो अपनी चादर के न मेरे आका हुसैन के रुखसारा तो मिट्टी जो हटाई ना तो हुसैन का नूर मुनवर होया हुसैन का नूर जो मुनवर होया और आपके पैर हथों जमीन निकल गई औरत घबरा गई परेशान हो गई इमाम हुसैन का सर हथ उत्ते रखा शोहर के सुता सी ना अंगूठा मरोड़ के ना फेंक दिता झटका जमीन के तले जा बैठा एंड ठोकर मार के ओ शाला जहन्नम में जावी ओ बर्बाद होवी शाला ओ कख न रवे तेरा ओ तेनू कतल करने वास्ते और नहीं सी मिलया ओ तू मेरे मुर्शिद नु मार लेता ओ जहन्नमिया शोहर दे पैर तो जमीन निकल गई जगह ख्याल कर ख्याल कर मैं तेरा शोहर हूं तू मेरी बीवी है की गल फरमाया केड़ा निकाह केड़ा शोहर केड़ी बीवी फरमाया कुरान नहीं पढ़या इन्ना लदीन यूसून अल्लाह व रसूलहु लानहुल्लाह फि दुनिया बल आखिरा फरमाया जे अल्लाह रसूल नु इज्जत देवे ओदे के अल्लाह रसूल दी लानत है ओ तू हुसैन नाल नफरत करन वाला है मैं हुसैन नाल प्यार करन वाली हां तेरा मेरा निकाह जुड़दा नहीं तू जानवी मैं जानदा रह के हो सकदा सका मैं तेरे घर रहना तू मेरे जेल की छुरी चला तू मेरा सब कुछ कर दा खोली तू मैं मार देना मेरे टुकड़े टुकड़े कर देना मेरे अरमान मेरे पुत्र को मार देना मैं कुछ नहीं सुना तू बतूल का पुत्र मार देता है तू रसूल का पुत्र मार देता है तू एक ही जुर्म कब है मैं अपनी अखा रात लेके आया सी बतूल लोहरियां भी देती सी कुरान दी हां ते होंठ भी चुकती सी हुसैन फरमाया की किता है आप पर मैं अपनी भी आकर मैं तेरे घर नहीं रहना उठ के जान लगी ना जिस खौली अपने बच्चे उठा उसको तोड़ी मार जानी उठो बच्चे उठे उठ के मैं क्या मां सन छट के जानी थोड़े को खुशी मेरे अखने ठंड को दिना का करवा हो दिल का सुकून हो मेरे दिल की राहत हो कभी मां को पूछ के देखा कर तू मां कितना प्यारा है एक लड़की की खातर मां न छड़े कर एक औरत की खातर मां न छड़े कर मां बाप न छड़ के ना गया कर अल्लाह की कसम हर रिश्ते बेवफा ने सब रिश्ते छड़ जाते ना इस दुनिया में मां छड़ती है ना बाप छड़ता है अपने मां बाप में वफा की करो
मां ने अपने शहजादे ने मत्था चुमिया तो मैं मैनू तुसी बड़े प्यारे हो मेरे राज दुलारे हो मेरी अखां दे तारे हो पर पुत्रो इत्थे मसला ईमान दा है अम्मा ओ की पर मैं मुस्तफा जान ने रहमत फरमाया उस वेले तक किसे दा ईमान कामिल नहीं हो सकदा जदों अपनी अपने खानदान नाल वध के मेरे खानदान नाल प्यार ना करे अपनी जान नाल वध के मेरी जान नाल प्यार ना करे अपने बच्चियां नाल वध के मेरे बच्चियां नाल ना प्यार करे पर मैं तुसी चारो चार हजार होते फिर भी सारा दे बच्चियां नू परवान कर छोड़ दे हौली बन यजीद सर चाके बाहर निकलिया सत्तर बंदे की ड्यूटी लगी सी यजीद के दरबार पहुंचाने की सत्तर बंदे यजीद के दरबार इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दा सरे अंदर लेके पहुंचे जिस वेले यजीद के दरबार पहुंचे ना यजीद के दरबार पहुंचे तो रात को यजीद ने सोने के तख्त च मौला हुसैन दा सरे अंदर रखा बीवी के कट्ठे सौ गया जिस वेले सुता सी अद्धी रात को जिस वेले तहज्जुद का टाइम होया हुसैन की इबादत वक्त बस मैं करीब आ गया बिल्कुल करीब आ गया थोड़ा जो सुनना कुछ मैं इंशाल्लाह अपनी पूरी तकरीर का जिम्मेवार मैं कभी अशी अल्लाह की कसमें सिद्दीक और फारूक के दुश्मन की कभी किताब नहीं पढ़ी अशी सिद्दीक और फारूक के दुश्मन के लानत भेजने जिस के दिल में सिद्दीक का पोग से साडा कुछ नहीं लगता जिस के दिल में फारूक का पोग से साडा कुछ नहीं लगता जिस के दिल में नबी के किसी सहाबी का पोग से बोलो असा मेरा तो ईमान यकीन है कि आका करीम का कोई सहाबी मुनाफिक नहीं हो सकता और मुनाफिक कभी सहाबी नहीं हो सकता गल इख्तितामी जुमला है बस जिस वे तहज्जुद का टाइम होया मौला हुसैन के होंठ हिले चेहरा मुनव्वर होया यजीद की बीवी आके उठ पर आई देख तू आने मैं हुसैन को मार छड़या वे खाओ तो इबादत किया कर रही यजीद के हाथ पैर कंबे वो सत्तर जड़े हैसन जनाब उन्होंने बुलाया फरमाया जल्दी आओ इन्हें लै जाओ बाहर वो सत्तर बंदे आए इमाम हुसैन का सरे प्लस बाहर लै गए जाके खैमे लगे सोने के तख्त उनहत्तर बंदे सो गए एक बंदा उन्होंने जो जागदा गया एक बंदा अपनी जगह तो टूरन की इंज आवाज आई आसमान एक नूरी पालकी बादल की सूरत इमाम हुसैन के सर के करीब आई तो वो एक जवान निकलिया जिसने नूरी जनाब लिबास जेबे तन की दस जल्दी चादर पाइया सन उन्हें जनाब उस पालकी कलीर कटे तो इंज इमाम हुसैन के सर के सिर के कलीर बिछाए फिर उस पालकी ने कुर्सियां कड़िया इंज चार चुफेरे कुर्सियां बिछाई दरमियान में सारे हुसैन बस है गल ध्यान न सुन लें अल्लाह तुम सलामत दरमियान सर हुसैन फिर उस ये कुर्सियां बिछाने का सवाल दे दिया अंजल या आदम अंजल या अबुल बशर आए अबुल बशर मस्जिद में मलाइका आए आदम अलैहि सलाम थल्ले उतर आओ फरमाया अचानक एक होर पालकी नूर दी बदल दी सूरत चाई जमीन लगी उस विच ऊंचे लंबे कद वाला नूरानी चेहरे वाला हाथ में खूंटा चाया बाहर निकलिया उस आंगे सारे हुसैन को पुकार कर अस्सलाम अलैक या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अस्सलाम अलैक या बकियत सालिहीन पूरी तकरीर एक पासे आखिरी जुमला एक पासे आखिरी जुमला सुनना इमाम अली मक्का इमाम हुसैन के सरे अंदर सुनो जनाब आदम पाक ने मुखातब करके फरमाया हुसैन जिन्हें तेरे ते जुल्म कमाया तेनू करबला दी जमीन ते रुआया तेरे जनाब ने तेरे लखते जिगर नूर नजम मारया रब उन्हें कभी नहीं बख्शना ओ तेरे भी दुश्मन ने रब ते दुश्मन ने नबियां ते दुश्मन ने ए गल करके हजरत नूह अलैहि सलाम बह गए फिर उस आवाज दी जनाब नूह अलैहि सलाम नूह अलैहि सलाम आए उन्हें भी वही सलाम किया वही जवाब दिता वह भी कुर्सी से बह गए फिर इब्राहिम अलैहि सलाम आए उन्हें भी वही सलाम किया वही जवाब दिता वह भी कुर्सी से बह गए मूसा पाक आए उन्हें भी वही सलाम किया वही कलाम किया वह भी कुर्सी से बह गए ईसा पाक आए उन्हें भी वही सलाम किया वही कलाम किया वह भी कुर्सी से बह गए आखिर जो सा के अंदर या मोहम्मद हाथ उठा के अंजलिया मोहम्मद सुभान अल्लाह
इमाम पाक जनरल मेरे लजपाल नबी अलैहिस्सलाम दी जनाब अल पाल की थल्ले लथी सरकार कल्ले ना निकले सज्जे पासो हसन सन खब्बे पासो बतूल बतूल पाक आके नाल खलो गई मेरे पाक नबी ने आके हुसैन नु सलाम कीता बाकियां ने ते खड़े होके सलाम कीता सी मेरे नबी ने अपने नवासे दा सिर उठाया बस सुभान अल्लाह नहीं कहनी बस मेरे नबी ने अपने शहजादे दा सर उठाया सर उठा के अपनी मुजम्मिल की चादर नाल जिस वेले प्यार दी गल उसारे जिस वेले होठ हुसैन ते चुके अंबिया वेख के तड़पिया ते या रसूल अल्लाह एह की फरमाया हुसैन नाल मैं इज तो इस तो हट के कदे प्यार कीता ही नहीं मैं ते अपने हुसैन नाल इंजी प्यार करदा ऐ शहजादे अपने नाने दे कंधिया ने बहन दा हक अदा कीता है सीने दे खेडन दा हक अदा कीता है तेरी खातर मैं सजदे तवील कीते सब मेरे शहजादे तो हक अदा कर गया इन्नी देर सैयद बतूल पाक जनाब जिस वेले सरे हुसैन सैयद बतूल ने हाथ में चाया खाला किसे मां दे हाथ में पुत्रा ने सर कटेंगे ना हो सैयद बतूल अपने शहजादे नु देखया इतने हंजू निकले इतने आंसू निकले आप ही नाल है पर उतर हो गई अंबिया खड़े हो गए आद पाक रो रहे हैं ईसा पाक रो रहे हैं खलील पाक रो रहे हैं सब नबी और सदा तो सैदा से गुलाम हो हुसैन नाल मोहब्बत करने वाले हो बतूल अपने पुत्र दे फजाइल पे पढ़ रही है अंबिया हंजू में भर बतूल का रोना बुला लगे मेनू रब ने हुक्म दिता है जा रूए जमीन जितने पहाड़ ने इन्हें पहाड़ा में इंसान के सुट के इंसानियत का नाम निशान मिटा सरकार उन्होंने कोई जवाब ना दिता दूसरा फरिश्ता हाजिर होया या रसूल अल्लाह मैं इजाजत दियो मैं सारा पानी इन्हें लौट दियांगा मैं इन्हें सरकार उन्होंने भी कोई जवाब ना दिता एक और फरिश्ता आया उन्हें आके या रसूल अल्लाह रब प्यादा है तुम्हारी हर गल मनेगा पर जिन्हें कूफा तू लैके दमिश्क तक मेरे हुसैन सताया है हुसैन की माँ रोवे और इस कौम नाल सौवन मैं इन्हें छड़ना उड़तर बंदा वो जो सुता सी उन्होंने फरिश्ते जिबा कर दिता वो जो जागता सी ना वो दौड़ के आया आके मेरे नबी के कदमे आके लग्या कि मैं माफ कर दो मैं भूल गया मैं भूल गया मैं लालच चा गया मैनू लालच ने बर्बाद कर दिता मेरी अखा के बुग्ज की पट्टी आ गई मैनू हसद खा गया सदा की इज्जत वेख के मैं चल गया सा मैं हसद की कढ़ाई में सड़ गया सा मैं मुस्तफा माफ कर दे मेरे पाक नबी ने कभी किसी को खाली नहीं मोड़िया सरकार पीछे हटे सरकार ने फरमाया तेनू ना तेरे उन्होंने साथियों ना तेरे सरदारों को कोई माफी नहीं जा ना तेनू मुस्तफा ने माफ करना है ना मुस्तफा ने खुदा ने माफ मेरे नबी ने अपनी जुबान नाल कह दिता तू भी जहन्नमी है यजीद भी जी बोलो यजीद भी यजीद भी तुहानू पता है दस मुहर्रम उल हराम जनाब अल वाकिया करबला क्यों पेश आया कि दो नू भी आ सकता सी तीन नू भी आ सकता सी चार नू भी आ सकता किसी होर महीने च भी आ सकता सी इस वास्ते खास डेट का इंतखाब किया गया कि दस मुहर्रम उल हराम बरोज जुमा क्योंकि कयामत दस मुहर्रम उल हराम बरोज जुमे नू होनी है इस वास्ते बेरिया रब ने करबला दा वाकिया दस मुहर्रम नू रखिया कयामत वाले दिन बस इन्ना हिसाब होना है रब वेखेगा हुसैनी कौम है यजीदी कौम है जिंदी तख्त यजीद दे तक नहीं पई वो पीर हुसैन नवाब है ते अपने छीमा बचड़े दा किता लहू दे नाल हिजाब है जै 121 तीरां दा दित्ता सबर दे नाल जवाब है उंदे जिक्र जफर दे इक हंज निकले कई लख नफिल सवाब है अल्लाह तुहाडी मेरी हाजरी कबूल फरमाए आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह।